तो फाइनली गाइस यहाँ पर देख सकते हैं हमारे बुलडोजर का जो है डबल टायर बैक टायर रेडी हो चुका है। तो अब जा रहे हैं इसे पेंट करने। तो यहाँ पर है पेंट, तो चलिए पेंट करके इसमें लगाकर दिखाते हैं आप लोगों को फाइनल लुक इसका। तो फाइनली गाइस यहाँ पर देख सकते हैं बुलडोजर का डबल टायर कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए इसे लगाकर आप लोगों को इसका फाइनल लुक दिखाते हैं। तो अब चेक करिए गाइस हमारे बुलडोजर का लुक। 10 टायर डाल चुके हैं इसमें। अब देखिए इसका लुक और कमेंट करके बताइए कैसा लगा बुलडोजर आप लोगों को। तो चलिए आप लोगों को चला कर दिखाते हैं। थाम दे भाई थाम दे। हरियाणा वाण की जीत पकड़ रही थी भाई साहब, माधुरी दीक्षित शिल्पा शेट्टी, लेकिन आपकी वीडियो देखी डर गई भाई डरना कम में डरना है। हरियाणा के मां का जिला पानीपत